चींक को मत दबाएं, ये आपकी जान ले सकती है। आपने या किसी की पिंपल को मत फाड़े, इससे जल्द खराब हो सकता है। अपने कानों को साफ करने के लिए कॉटन बड का इस्तेमाल ना करें, ये नुकसानदेह साबित हो सकता है। अगर आपको दमा है तो एस्पिरिन ना लिया करें। नंबर 5, वजन में कमी के लिए बायोक्लॉक्स का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। नंबर 6, एंटीबायोटिक दोने की चीज़ों में इस्तेमाल बिल्कुल ना करें।